माँ देखो ना, कुत्ता का बच्चा कितना प्यारा है, प्लीज मेरे लिए एक खरीद दो ना। ठीक है सानू, एक ले लो, लेकिन एग्जाम में 90% मार्क्स लाना होगा। हाँ ठीक है माँ। अरे माँ तुम ये क्या कर रही हो? सानू कोई छोटी बच्ची है क्या जो कुत्ता के बच्चा से खेलेगी? छोड़ दो, मत दिलाओ इसे। हाँ मुस्कान, तुम तो बिल्कुल ठीक बोल रही हो। सानू तो अब बड़ी हो चुकी है। नहीं माँ प्लीज ऐसा मत करो, प्लीज खरीद दो ना। अरे माँ इसके बातों में मत आओ। सानू अब सच में बहुत बड़ी हो चुकी है, मोहल्ले के लोग देखेंगे तो हंसेंगे। हाँ मुस्कान, तुम बिल्कुल ठीक बोल रही हो। मोहल्ले में मेरा यह नाक कटवा देगी। नहीं माँ प्लीज खरीद दो ना, मैं घर के अंदर ही खेलूंगी, बाहर कभी गलती से भी लेकर नहीं जाऊंगी। देखो सानू, जिद मत करो, चलो घर। नहीं माँ, मुझे कुत्ता का बच्चा चाहिए तो चाहिए। अरे मुस्कान, इसे यहीं पर छोड़ दो, चलो घर। अरे अरे ऐसा मत करो, मुझे अकेला छोड़कर मत जाओ। माँ और मुस्कान कितनी बुरी है, मेरे लिए एक छोटा सा कुत्ता का बच्चा नहीं खरीदी है। अरे शानू देखो तुम्हारे लिए मैं क्या लाई हूँ। अरे मुस्कान की बच्ची, चले जाओ यहाँ से, तुम बहुत बुरी हो। अरे शानू गुस्सा क्यों करती हो? एक बार देखो तो सही मैं क्या लाई हूँ। अरे वाह मुस्कान, ये तो वही कुत्ता का बच्चा है, देखो ना कितना प्यारा है।